बेले बेले छोट छोट खुशी ही आमको बहुत सारा खुशी दे थाए। यही आज जमी देखो सबुदिन तो मुझे आपण मानक बहुत सारा रेसिपी बनई शेयर कर रेसिपीटा किंतु आम बहुत जन मिसिकी ही बनईचु भाविली एत जन मिसिकी बनाऊँ माने आपण मान सहित शेयर करदेवी। से कथा कौन कि सब बेले तो काम व्यस्ततार रोचे से आज आम कम टिके समय बाहर करके भाविलु ऑफिस टाइम रे किछि टिके चटपटा बनैबा। से डिसाइड कलु कलरा चिप्स टिके बनैबा जोटा कि बहुत ही क्रिस्पी आउ ता सहित टिके चटपटा भी हेइ जिवो। सेति कलरा को डिजाइन सह काटिकी से चाउल गुंड बेसन आउ सब मसला मसली देकी मिसई नेलु। तापर तेल गरम करी छणाछणी कार्यटा स्टार्ट हो गला। किंतु सबुठारु इंटरेस्टिंग कथा आपण माने वीडियो रे ही जानि परिबे। छानिया पई तो किछि ओटे दरकार ना नाही किंतु सेईटा ऑफिस रे आसीबो कोडु तो जहा जेमती थिला हमें एडजस्ट करके छणा कार्यटा को भी कंप्लीट कर दिलो। आ तापर विश्वास करिबेनी एते जबरदस्त टेस्टी हेइथिला हम कलरा चिप्स बिना कॉर्नफ्लोर भी बहुत ही यम्मी लागुतला। एबे आपण माने कोदु हम वीडियो टी केमती लागिला।